जो हर समय राधा राधा कृष्ण कृष्ण हरि हरि राम राम रट रहा है, वो नहाए या ना नहाए, वो भीतर और बाहर दोनों जगह से पवित्र हो जाता है। नाम जप के लिए कोई विधि निषेध नहीं, मंत्र जप के लिए विधि निषेध है। हर समय नाम जप करो, चाहे 4 दिन स्नान ना हुआ हो तो नाम जप करो। नाम जप के लिए कहीं कोई रोक नहीं। अपवित्र पवित्र हुआ, अपवित्र हो या पवित्र हो, जो पुंडरीकाक्ष कमल नयन भगवान श्री हरि का नाम स्मरण करता है, वो बाहर और भीतर दोनों जगह से पवित्र हो जाता है। इसलिए तुम नाम जप करो, नाम जप के लिए कोई निषेध नहीं।